नमस्कार दोस्तों, वेलकम फ्रेंड्स। आज हम जानेंगे एक एंटीबायोटिक मेडिसिन के बारे में। इसमें तीन मुख्यतः दो एंटीबायोटिक और एक लैक्टोबैसिलस टाइप के कुछ चीज़ें मिलाए गए हैं। क्यों इसके अंदर दो एंटीबायोटिक के स्ट्रेन में मिलाया गया है और क्यों इसके साथ लैक्टिक एसिड लैक्टोबैसिलस मिलाया गया है, आज जानेंगे सब कुछ कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। एक साथ क्यों मिलाया गया है, क्या काम है इनका, साइड इफ़ेक्ट क्या क्या है, डोज, कम्प्लीटली इन्फॉर्मेशन सब कुछ जानेंगे। सबसे लास्ट में जानेंगे क्यों मिलाया गया है। ये सबसे इंटरेस्टिंग होने वाला है। एकदम लास्ट तक देखिए जो कि आपको पूरी ज्ञान मिले। स्किप मत कीजिए, वीडियो को लास्ट तक देखिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। वेलकम फ्रेंड्स, अब देखना शुरू कर चुके हैं मेरी यूट्यूब चैनल वन स्टेप लर्न ऑफ एडवांस मेडिकल नॉलेज संबंधित वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास के बेल आइकन को दबा दीजिए जो कि नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। चलिए स्टार्ट करते हैं। अब हम जानेंगे सेप्टस CL200 के बारे में, जो कि इंटस फार्मास्यूटिकल कंपनी ने बनाया है। ये जो प्राइस अभी के टाइम जो चल रहा है, टाइम के साथ साथ वेरी भी कर सकता है। अभी जो 10 टैबलेट का प्राइस चल रहा है 192 रुपीज़ है। आप देख सकते हैं 192 रुपीज़ में आपको 10 टैबलेट हर मेडिकल स्टोर में आसानी से आपको डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के साथ मिल जाएगा। अब जानेंगे इसके साथ क्या क्या मिलाया गया है। इसके साथ है सिफिक्सिम 200 mg और क्लॉक्सासिलिन सोडियम जो है वो 500 mg और जो लैक्टिक एसिड बेसिलस है वो 90 ml ऐसे ही स्ट्रेन में मिलाया गया है। अब जानेंगे डॉक्टर इसको प्रिस्क्रिप्शन में यूज क्यों लेते हैं। इसमें सब तो जानेंगे। ये RTI रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, यानी जिसको न्यूमोनिया हो गया हो, चेस्ट में टाइटनेस लग रहे हो, ब्रोंकाइटिस, बहुत ज़्यादा खांसी चल रहा हो, सोर थ्रोट यानी गले में इन्फेक्शन हो गया हो, गले में पेन हो रहा हो, कुछ भी निगलने से प्रॉब्लम हो रहा हो, उनमें ये डॉक्टर सबसे ज़्यादा प्रयोग लेते हैं। एयर इन्फेक्शन यानी जिसके मिडिल कार में इन्फेक्शन हो गया हो, उसको ठीक करने के लिए डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब लेते हैं। और स्किन इन्फेक्शन के लिए बहुत ज़्यादा यूज लेते हैं। जिनके सेलुलाइटिस हो गया हो, स्किन के अंदर सूजन आ जाता है, वो बाहर आता है तो रेडनेस हो जाता है, उसको ठीक करने के लिए सबसे ज़्यादा प्रयोग लेते हैं। इसके UTI यानी यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, जिनको पेशाब में इन्फेक्शन हो गया, पेशाब रुक रुक के आ रहे हो, पेशाब में जलन हो रहे हो, उनमें सबसे ज़्यादा प्रयोग लेते हैं। गोनोरिया, जो कि पुरुष और महिला में होने वाली एक कॉमन बीमारी है, जिसमें जननांगों में इन्फेक्शन हो जाता है, उनको ठीक करने के लिए ही सबसे ज़्यादा यूज लेते हैं। टाइफाइड फीवर में भी ये यूज होता है। ये दो मेडिसिन का कॉम्पोजिशन है, इसमें यूज होता है। ऐसे ही ये बोन इन्फेक्शन यानी काट इन्फेक्शन, किसी को हो गया हो, हड्डियों में इन्फेक्शन हो गया, जॉइंट में इन्फेक्शन हो गया हो, जिसके घाव हो गया हो, सूख नहीं रहा हो, उसमें ये बहुत ज़्यादा यूज होता है। अब जानेंगे इसके अंदर जो तीनों चीज़ मिलाया गया है वो क्या क्या काम करता है। जो कि पहले तो है सिफिक्जिम, जो कि एक थर्ड जनरेशन ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है, जो कि हमारा शरीर में जो बैक्टीरिया होते हैं उसको ख़त्म करने के लिए, मारने के लिए ये बहुत ज़्यादा यूज होता है। और जो क्लॉक्सासिलिन है वो पेनिसिलिन रेसिस्टेंट ग्रुप की दवा है। वो सिफिक्जिम कोई भी इन्फेक्शन को तोड़ नहीं पाता, कोई बैक्टीरियल चीज़ को तोड़ नहीं पाता, तब ये काम करते उसके साथ मिल के प्रोटीन पहुंचने का सोर्स ही बंद कर देता है क्लॉक्सासिलिन जो है। इसीलिए इनके साथ बहुत ही अच्छा सा काम करता है। और सबसे बड़ी बात जानेंगे इसके साथ लैक्टिक एसिड बेसिलस क्यों मिलाया गया है। लैक्टिक एसिड बेसिलस जो है वो इंटेस्टाइन में होने वाले इन्फेक्शन को, यानी दस्त जैसी बीमारियों को ठीक करता है। सिफिक्जिम और क्लॉक्सासिलिन मिल के जब कुछ बैड बैक्टीरिया को मारता है, तभी हमारा शरीर के इंटेस्टाइन का गुड बैक्टीरिया भी कुछ मर जाता है। तभी ये दस्त जैसी बीमारी को ला सकता है। इसीलिए लैक्टिक एसिड बेसिलस मिलाया गया है, जो कि हमारा शरीर का गुड बैक्टीरिया को खाना प्रोड्यूस करता है, गुड बैक्टीरिया की मात्रा बढ़ाता है, इसीलिए दस्त जैसी बीमारी कंट्रोल हो सके। इसीलिए तीनों एक साथ मिलाया गया है। जो कि क्लॉक्सासिलिन बहुत ही पावरफुल पेनिसिलिन रेसिस्टेंट एंटीबायोटिक है, वो दस्त जैसी बीमारियों को लाने के लिए हेल्प करता है। इसीलिए लैक्टिक एसिड जो है वो दस्त जैसी बीमारी को रोकता है। इसीलिए ये तीनों एक साथ मिलाया गया है।
है। अब जानेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है दोस्तों, ये सबसे लास्ट में डोज जानेंगे। साइड इफ़ेक्ट हो सकता है इसको ज़्यादा दिन लेने के बाद आपको एब्डोमेन में पेन हो सकता है, यानी पेट में दर्द हो सकता है, इंटेस्टाइनल पेन भी हो सकता है, और पेट में गड़बड़ी जैसी बीमारी हो सकती है, दस्त भी लग सकता है, जो कि मैंने पहले ही बता दिया हूँ। स्टोमक अपसेट हो सकता है, हेडेक हो सकता है, चिड़चिड़ापन लग सकता है थोड़ा सा। जब भी आपको कोई अनवांटेड साइड इफ़ेक्ट मिले तो आप मेडिसिन को बंद कर दीजिए और डॉक्टर के परामर्श जरूर लें। अब जानेंगे इसके डोज क्या क्या हो सकता है। डोज तो दोस्तों आपका रोग का सीवियरिटी तथा रोगी का एज देख के डॉक्टर प्रेस्क्राइब करते हैं। फिर भी जो रिकमेंडेड डोज है वो आप 12 वर्ष से ऊपर के कोई भी पेशेंट को, आपका जिसका वेट 40 से ऊपर हो, उसके आप हर दिन 2 टैबलेट दे सकते हो। 2 करके देने से सुबह शाम खाने के बाद 2 टैबलेट देने से काम चल जाता है। कभी कभी किसी का 5 दिन में काम हो जाता है, कभी कभी किसी को टाइफाइड जैसी बीमारी को और न्यूमोनाइटिस जैसी बीमारी को ठीक करने के लिए 10 से लेकर 15 दिन तक भी चल सकता है, वो भी डॉक्टर के प्रेस्क्रिप्शन के साथ। अब जानेंगे इसके वार्निंग्स कुछ कुछ है। इसके वार्निंग्स जब है, कोई भी लोग जब पेनिसिलिन ग्रुप से एलर्जिक पहले भी रह चुका हो वो इस मेडिसिन को ना लें, और अल्कोहल के साथ सेवन मत कीजिए। प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग मदर में भी ये दिया नहीं जा सकता, फिर भी आवश्यकता होने पर डॉक्टर उसके एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग ये लेते हैं। डोज एडजस्ट करके खुद से ना ले, डॉक्टर के परामर्श से ही ले। दोस्तों आज ऐसे ही सब कुछ था सेप्टासील 200 के बारे में। जब भी आपका कोई कन्फ्यूजन रह चुका हो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं दूर करने की कोशिश करूँगा। आशा करता हूँ सब कुछ समझ चुके हो। काफ़ी इंटरेस्टिंग वाला वीडियो था, काफ़ी कन्फ्यूजन वाला भी था, सब कुछ क्लियर कर चुका हूँ मैं। मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए सुरक्षित रहिए, अच्छे रहिए, धन्यवाद।